जेट स्की राइड क्या हम अकेले कर सकते हैं या नहीं, आइए बताते हैं इस वीडियो में। तो हम निकल चलते हैं अपनी सेकंड राइड के। अब हम सेकंड राइड के लिए पहुंच गए। ये आप देख पा रहे हैं हम बैठ रहे हैं, लेकिन हैंडल के जस्ट पीछे एक रस्सी बंधी होती है जो आपको रस्सी पकड़ के आगे बढ़ना होता है। ये आपको चलाने नहीं देते क्योंकि चलाने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए, इस वजह से आपको रस्सी पकड़ के केवल बैठना रहता है। चलाने के लिए पीछे वाला बंदा हमारे केवल चलाता है। हमने 2 राइड ली, वैसे आपको केवल 1 राइड मिलेगी, क्योंकि मैंने 2 राइड इस वजह से ली क्योंकि हमारे साथ वाला बंदा नहीं किया, इस वजह से मुझे सेकंड राइड का ऑप्शन मिल गया। आपको अगर पहली राइड दूर तक करनी है तो आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, लेकिन गोवा आके ये आप ज़रूर से ज़रूर करें।